हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे वीडियो में। ये देखिए 22,186 किलोमीटर घूरा है। इंजन का साउंड ऐसा आ रहा है। थोड़ा बादा बादा सा साउंड आ रहा है। किस चीज़ का साउंड है मैं आपको बता दूँ। ये भीतर का केम चेन होता है, वो केम चेन का साउंड है। वो खोल के मैं आपको दिखाऊंगा, उसके बाद में रिप्लेस करके अब नया साउंड सुनाऊंगा कैसा होता है। चलिए दोस्तों, अब वीडियो दोस्तों देखिए खोल चुका हूँ। अब पूरा खोल चुका हूँ, इधर से पूरा ये निकाल चुका हूँ। अब ये निकाल के नया भी लेकर आ चुका हूँ। ये लिफ्टर भी फेरूंगा, ये भी फेरूंगा। उसके बाद में ये फिट फाट करके आपसे मिलता हूँ। उसके बाद में डायरेक्ट साउंड सुनाऊंगा आपको। बस दोस्तों, वीडियो को बने रहे दोस्तों। अब फिट एंड फाइनल हो गया। अब देखिए साउंड सुनिए। लो पटा रहा था, अभी मस्त साउंड आ रहा है। बता रहा एकदम साउंड एकदम मक्खन हो गया। चलाने पे भी मस्त आ रहा है। पहले एकदम चलाने पर लग रहा है ना कुछ भीतर, और तापने पर और दिख जाने पर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था पहले, लेकिन अभी नहीं आ रहा है। अभी एकदम पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। लो दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके इसी तरह कंटेंट देखने के लिए दोस्तों। ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों। लो दोस्तों, धन्यवाद।